ओम जी प्रणाम। आज आए जानेंगे काली खांसी, पोर्टुसिस अर्थात कभी कभी लगातार 1 मिनट तो खांसी होता है, कभी कभी चेहरा लाल हो जाता है, बैगनी कलर हो जाता है। इससे छुटकारा पाने के लिए चमत्कारी परीक्षित रामबाण घरेलू नुस्खे क्या है? यदि मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं या पहली बार जुड़े हैं तो मेरा चैनल को एक बार जरूर सब्सक्राइब कर ले, नोटिफिकेशन बेल को भी क्लिक करें। इसी तरह ऋषि मुनियों के जो अनुभव है हमारे लिए वरदान है। चमत्कारी परिचित नुस्खे के लिए मैं आपसे बार बार मिलूंगा, जो प्रैक्टिकल है, लाभजनक है। इसी प्रकार नुस्खा मैं आपको सामने रखूंगा। अब आए जानेंगे काली खांसी से छुटकारा पाने के लिए चमत्कारी रामबाण घरेलू नुस्खे क्या है। किसी भी एक नुस्खे प्रयोग करें, सभी परीक्षित है। सिगरेट की राख 1 ग्राम लें, अर्थात 1 चम्मच में 5 ग्राम होता है। 1 चम्मच का 5 भाग से 1 भाग ले लें। शहद 10 ग्राम अर्थात लगभग 2 चम्मच ले लें। दोनों को मिलाकर रख दें। प्रतिदिन 1 से 3 ग्राम अर्थात आधा चम्मच या आधा चम्मच से कम दिन में 2 बार चाटें। यह रामबाण और चमत्कारी दवा है। इससे श्रेष्ठ नुस्खा मिलना कठिन है। अथवा पीपल के पत्ते, बांस के पत्ते, केले के पत्ते, अपमार्ग जिसे चिरचिटा आंधी झाड़ा भी बोलते हैं, उसके पत्ते सभी को अलग अलग जला दें, भस्म करा दें। 1-1 चम्मच अर्थात 5-5 ग्राम राख पीस के कूट के शीशी में भर ले। प्रतिदिन 1 ग्राम अर्थात 1 चम्मच से 5 भाग से 1 भाग को शहद के साथ मिलाकर चाटें। यह काली खांसी और सूखी खांसी की रामबाण दवा है। खांसी दुम दबाकर भाग जाती है। अथवा केले के सूखे पत्ते, पीले कलर का पत्ते को कूट पीस कर कपड़ छन अर्थात कपड़े से छान कर रख दें। आधा ग्राम अर्थात 1 चम्मच में 5 ग्राम होता है। 1 चम्मच का 10 भाग से 1 भाग या 5 भाग से 1 भाग लें। सब में मिला के कई बार तक चाटें, लगभग 8-10 बार चाटें। यो काली खांसी के लिए अचूक और चमत्कारी दवा है। अथवा मक्का या मक्का का बीज निकले हुए भुट्टे को जलाकर राख बना दें। यो राख 1 से 2 ग्राम अर्थात आधा चम्मच से कम सब में मिलाकर दिन में 2-3 बार चाटें। यो काली खांसी में अति गुणकारी है। अथवा फूली हुई फिटकिड़ी 2 रोटी 4 ग्रेन अर्थात 16 चावल दाना बराबर 2 ग्राम मिश्री में मिलाकर प्रतिदिन 4-5 बार पानी के साथ लेने से काली खांसी दूर हो जाती है। किसी एक प्रयोग करें। अब आए जानेंगे काली खांसी के लक्षण क्या है। जनरली सर्दी के मौसम में काली खांसी होती है। नाक बहना, हल्की खांसी, बार बार खांसी होना, छींक आना, बहती नाक, गले में खराश, हल्का बुखार, शुरुआत में दस्त भी हो सकते हैं। लगभग 7 से 10 दिन के बाद खांसी के दौरों में बदल जाती है। उल्टी होना, दौरे के बाद बहुत थकान होना, खांसी हफ्तों या महीनों तक रह भी सकती है। जोर जोर से खांसना, तेजी से खांसना, बार बार खांसी आना इनके लक्षण हैं। अधिक जानकारी के लिए बोर्ड पर दिया गया है, देख लें। वीडियो पसंद आने पर लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। यदि मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं जरूर एक बार सब्सक्राइब कर ले, नोटिफिकेशन बेल को भी क्लिक करें। फिर इसी तरह मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। सभी को ओम नमस्कार, प्रणाम।